So the winner is Munawar. Well played. Congratulations, Munawar. आप हैं बिग बॉस के इस साल के विनर. इसके साथ साथ आपको मिलता है 50 लाख रुपए की प्राइस मनी एंड द न्यू हंडे क्रेटा. लॉन्ग ड्राइव जाएंगे, अकेले जाओगे फिर क्या करोगे यार, बहनों के लगे जाओ. चलो, बर्थडे का ऊपर वाला ने आपको गिफ्ट दे दिया है. आंखों में समंदर, दिलों में आग लिख दूंगा. तुम तूफान लेके आना, मैं चिराग रख दूंगा. मैं जमीन पे भी बैठा ना तो आसमान लिख दूंगा. आंखें लाल अब काली रात हो जाएगी, दर्द लिखने बैठू शायरी हो जाएगी. जितनी दूर मेरी बात जाने वाली है उतनी दूर इनकी सोच भी नहीं जाएगी. कि ऐसे दौर भी देखे, कभी भूख तो कभी निवाले नहीं देखे. ऐसे दौर देखे हैं कि कभी भूख तो कभी निवाले नहीं देखे. मंजिल पर सबने देखी मेरी अकल, लेकिन किसी ने पैरों पे छाले नहीं देखे. मुनव्वर, एक शेर सुनाई दो इस बात पे. तराजू नहीं इनके पास मेरे सच तोलने को, उंगलियां उठाए जो है खुद झूठे मुझे तोड़ने को. जरा बताओ इन्हें किस रब का बंदा जो एक रास्ता बंद करता है हजार खोलने को. सोचा इससे ज्यादा बर्बाद में क्या ही हो जाऊंगा. सोचा इससे ज्यादा बर्बाद में क्या ही हो जाऊंगा. फिर याद आया उसे भी किसी और के साथ देखना बाकी. तो अभिषेक, सबसे पहले तारीफ जो होती है ना, तारीफ वो शैतान की जबान होती है. तारीफ इंसान के अंदर तकब्बुर पैदा करती है. तकब्बुर, प्राइड, घमंड. तकब्बुर ऐसी चीज है ना जिस पे आपका कंट्रोल नहीं है. आप जब फकीर को पैसा भी देते हो ना तो उसकी आंखों में मत देखो, उसकी तरफ उसका फेस मत देखो, क्योंकि उसकी जो आंखें शायद तुम्हारे अंदर घमंड पैदा कर दे. क्या वो उस वजह से उतना खुश हो गया तुमसे जब लेगा ना वो, तो शायद तुम्हारे अंदर घमंड आ जाए कि मैंने इसकी हेल्प करी और ये आज मेरी वजह से खुश है. तो इस वजह भी जब तुम आप किसी गरीब की हेल्प या उसको पैसा दो ना, उसकी आंखों में मत देखो. तो ये जो तारीफ वगैरह जो कुछ हो रही है ना, मैं खुश बहुत हो रहा हूँ, बट मैं इसको ऐसा तकब्बुर नहीं चढ़ने दूंगा. क्योंकि इंसान जो करता है ना कि भाई, जो इंसान बोलता है ना मेरे को किसी चीज का घमंड, मैं अपनी जिंदगी में किसी चीज पे घमंड नहीं, तो ये सबसे बड़ा घमंड है कि तुझे इस चीज पे घमंड है कि तू किसी चीज पे घमंड नहीं करता. तेरे जैसी ढूंढू मैं मिलती नहीं है. आह वाह, घड़ी वक्त की तेरे बिना हिलती नहीं है. वाह, ये सारी लुटा दी मुझ पे खुद को, बस तेरे आगे मेरी चलती. मेरे हमदर्द मुझ पे दर्द और जुल्म करे, दुआ खुदा से उनके दर्जों को बुलंद करे. सिकंदर जैसे की कब्र का ठिकाना नहीं है, और ये बंदे मिट्टी के किस बात का घमंड करे. रुसवा तो तुझे भी कर दूं, लेकिन बाकी अभी मुझ में लिहाज है. रुसवा तो मैं तुझे भी कर दूं, लेकिन बाकी मुझ में लिहाज है. पूरा शहर मेरा मुरीद, बस तेरा मोहल्ला मेरे खिलाफ. किसी ने मोहल्ले, किसी ने मकान बदले, किसी ने लहजे, किसी ने लिबास बदले. मैंने देखा है बुरे वक्त में लोगों को, किसी ने खुदा तो किसी ने आसमान बदले. आंखें लाल अब काली रात हो जाएगी, दर्द लिखने बैठूं शायरी हो जाएगी. जितनी दूर मेरी बात जाने वाली है उतनी दूर इनकी सोच भी नहीं जाएगी. मैंने खोया है अपनी हर प्यारी चीज को, मैं अपनी किस्मत फिर भी आजमाऊंगा. एक शायरी लिखिए, कभी मिलोगी तो सुनाऊंगा. इतना कुछ मिला है खुदा का लाख शुक्र.
अमल कुछ खास नहीं मेरे, मैं आखिरत की फिक्र करूं। मुझे लगता है उसे पसंद है मेरा टूटना, मुझे लगता है उसे पसंद है मेरा टूटना, मुसीबतें भेजता है ताकि मैं उसका जिक्र करूं। दो लाइन ही है अल्लामा इकबाल का शेर के, मुंतजिर मेरे जवाल के हैं। मुंतजिर मतलब इंतजार में बैठने वाले लोग, मेरे जवाल के, जवाल मतलब बुरा वक्त, तो मुंतजिर मेरे जवाल के हैं, मेरे अपने भी कमाल के। मैं हमेशा ही मुझे जीने को जो लाजिम वो शख्स पता है, मैं रोज आता हूँ उस शख्स को तेरी आंखों में ढूंढने, कहीं मिल नहीं रहा तुझे उसका पता पता। मोहब्बत सच्ची हो तो उसको जाने नहीं देता इंसान, वो बहती नदी सी है और रुका हुआ हूं, वो है मुकम्मल सी और टूटा हुआ हूं, उसके आगे कोई वजूद है ही नहीं मेरा, खजाने सी है वो और लूटा हुआ। वाकई वह सब तो फसाने दर्द के गाऊं क्या, जहन में गालिब तो खजाना कोई लाऊं क्या, वो कहते चुभते मेरे लफ्ज उन्हें बहुत, चीर देगी मेरी खामोशी चुप हो जाऊं क्या। तुम पूछो हाल मेरा तो मैं खराब लिख दूं, मैं कहूं हाल मेरा तो क्या कमाल लिख दूं, अगर इम्तिहान है ये मेरा आखिरी तो कह दो इस बार सारे सही मैं जवाब लिख दूं। समंदर को क्या गम है बता भी नहीं सकता, पानी बनकर आंखों में आ भी नहीं सकता, तू छोड़ गया तो उसमें तेरी क्या खता, हर कोई मेरा साथ निभा भी नहीं सकता। देखे हैं कि कभी भूख तो कभी निवाले नहीं देखे, मंजिल पे सबने देखी मेरी अकड़, लेकिन किसी ने पैरों के छाले नहीं देखे। अल्लामा इकबाल का शेर के, मुंतजिर मेरे जवाल के हैं। मुंतजिर मतलब इंतजार में बैठने वाले लोग, मेरे जवाल के, जवाल मतलब बुरा वक्त। जहर को पी के हम नशे में झूमते, लिए अंधेरा हाथों में हम चराग ढूंढते, ना कर बहस मुझसे मैं तंग हूं खुद से, वफा सीखने के बाद आके मिलूंगा तुझसे। रोशनी से तेरी वहां चांद रूठा बैठा है, मैंने तुझे मांगा जब भी टूटता हुआ तारा देखा है, तेरे जैसी महक यहाँ किसी फूल में नहीं, यकीन कर मेरा मैंने हर बाग देखा है। क्या बात है, ये मेरा ख्वाब जगेगा मेरी नींद भरी आंखों में, आंख लगे तो कभी थाम लेना हाथ मेरे, ताज चढ़ेगा सर महल बनेगा, कभी लिखना रुके तो दोनों काट देना हाथ में। सुना है अब वो उसके साथ भी नहीं रहती, मानना पड़ेगा वफा मुझसे नहीं तो किसी से नहीं। वो मुझे दूर करने की जिद लिए बैठा है, साथ चलना नहीं है, मंजिल का वादा कर बैठा है, मुझे मोहब्बत है, मुझे मोहब्बत है समंदर की उन लहरों से, और मेरा महबूब पहाड़ों को दिल दिया। तो अर्ज किया है यूं ना आकर बैठा करे मेरे सामने, देखे सब तो सबर है ये मुझसे हर बार में हो जाए। तू कहे तो एक कतरे में ही बह जाऊं, तू कहे तो एक कतरे में ही बह जाऊं, वरना तो कोई तूफान मुझे हिला नहीं सकता। रोशनी से तेरी वहाँ चांद रूठा बैठा है, मैंने तुझे मांगा जब भी टूटता हुआ तारा देखा है, तेरे जैसी महक यहाँ किसी फूल में नहीं, यकीन कर मेरा मैंने हर बाग देखा। उसने जाना की तारीफ मुमकिन।
मैं शायर बदनाम जैसे जवान, करूँ खुद से ही सवाल हूँ कौन, तेरी याद मुझे छोड़ के अकेला नहीं। Tell me how can I die alone? दोबारा साथ चलना नहीं है, मंजिल का वादा कर बैठा है। मुझे मोहब्बत है, मुझे मोहब्बत है समंदर की उन लहरों से, और मेरा महबूब पहाड़ों को दीजिए। उसकी रोशनी का जमाल मेरे बस का नहीं, मैं अपनी झोपड़ी जुगनुओं से सजा बैठा हूँ। वो बन रहा है अनजान मेरी मोहब्बत से, जबकि मैं ये गुनाह सरेआम कर बैठा हूँ। वो तो खुश है किसी और का होके, वो तो खुश है किसी और का होके, और मैं नादान यहाँ उसकी खुशी की दुआ मांग बैठा हूँ। मैंने कौन सा गुनाह कर लिया है, मैंने दिल को वसवसों का घर कर लिया है। अब मैं दिल की बात इन्हें नहीं बताता, मैंने खामखा अपनों को पराया कर लिया। के तुझे जमीन और आसमान। वो था तूफान जो दस्तक दे के आया था, अकेला था, लगा था लश्कर लेके आया था। वो पूछेंगे किसकी है ये लोहे जैसी लेगेसी, कहना वो डोंगरी वाला आग लेके आया था।